क्या हुआ दी, क्या सोच रहे हो? यार मैं ये सोच रही हूँ, इंजन की सर्विस करवाने के बाद भी गाड़ी में आवाज क्यों आती है? अच्छा, गाड़ी के इंजन की आवाज की बात कर रहे हो क्या आप? बिल्कुल। ओके, तो दी इसकी ना सिर्फ और सिर्फ दो वजह होती है। क्या? अरे इतनी भी जल्दी क्या है, बैठने तो दीजिए। आइए। बैठ के बात करते हैं ना। आइए आइए। तो दी देखिए, इसकी सिर्फ और सिर्फ दो वजह होती है। पहली वजह गाड़ी में आवाज आने की ये होती है कि उसमें ऑयल का कम हो जाना। अच्छा। और दूसरी वजह इंजन में आवाज आने की ये होती है कि आपकी गाड़ी में यानी कि आपके इंजन में एक अच्छे ऑयल का यूज ना होना। अच्छा, ये वजह होती है। इसलिए शायद आपका इंजन आवाज कर रहा होगा। तो मैं फिर क्या यूज करूँ, कौन सा इंजन ऑयल यूज करूँ? ये तो सबको पता है, ईस्ट और वेस्ट, बुडॉल इज बेस्ट। Yes. इसलिए मैं हमेशा अपनी गाड़ी में, अपने कोई भी व्हीकल में सिर्फ और सिर्फ बुडॉल का इंजन ऑयल यूज करती हूँ, क्योंकि गुलशन ग्रोवर का वादा बुडॉल चले सबसे ज्यादा। बैड ऑयल से छुटकारा, यूज करो वुडॉल, ये आपको माइलेज देगा ज्यादा।